हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल टेक्निकल बेसिक दास। दोस्तों अभी जैसे कि आपने थंबनेल पे देख के समझ गया होगा कि दोस्तों वीडियो में क्या होने वाला है। दोस्तों अगर आप शायरी पढ़ना चाहते हैं, शायरी का वीडियो निकालना चाहते हैं तो दोस्तों आपको साउंड इफेक्ट करना पड़ता है, जो कि आपको पता नहीं होता है। ठीक है, तो दोस्तों आपको साउंड इफेक्ट कैसे करना है, आप साउंड को मतलब इको इफेक्ट में कैसे बना सकते हो, वही मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, जरा सा भी स्किप नहीं करना। दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। ठीक है, तो दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। दोस्तों प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, सिंपल सा। ठीक है, जैसे यहाँ के लिखोगे सिंपल सा, देखिए फर्स्ट में आ जाएगा काइनमास्टर, इसको ओपन कर लेना है। दोस्तों मेरा नेट अभी चालू नहीं है, ठीक है, तो दोस्तों इसे इंस्टॉल कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है, देखिए काइनमास्टर मेरे पास है, तो दोस्तों सिंपल सा आपको जाना है काइनमास्टर में। ठीक है दोस्तों, देखिए काइनमास्टर में जाने के बाद ये ओपन हो रहा है अभी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अलाउ कर देना है, सिंपल सा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे बहुत ही मज़ेदार है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, सिंपल सा मैं अभी इसको नेक्स्ट करके स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों अभी आपके सामने क्या आएगा, देखिए दोस्तों यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आपको बीच में सिंपल सा बड़ा आइकन इसमें देख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको साइज़ चूज़ करना है। आप टिकटॉक वीडियो अगर चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको 960 वाला चूज़ करना पड़ेगा, बीच वाला। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद आपका गैलरी ओपन होगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों इस प्रकार से आ जाएगा। आपको यहाँ पे मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद आपको एक वीडियो ले लेना है, तो मैं यहाँ पे कोई भी वीडियोस ले लेता हूँ। ठीक है, टिकटॉक का वीडियोस कोई भी, तो जैसे कि एक सेकेंड, मैं ये वाला वीडियो नहीं मैं चलिए ये वाला वीडियो कोई भी ले लिया एक तो। अब दोस्तों इसे मैं यहाँ से कनेक्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों इसे आप सुन लीजिए पहले। ठीक मैंने एडिट किया, ठीक है, तो इसे हम छोड़ देते हैं, सिंपल सा इसे हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ से हम कोई दूसरा वाला चूज़ कर लेंगे दोस्तों। ठीक है, जो कि बिना साउंड इफ़ेक्ट के हो। तो चलिए मैं कोई भी म्यूज़िक वगैरह ले लेता हूँ, तो चलिए मैं इसे ही ले लिया। ठीक है, अब ये हो रहा है, देखिए यहाँ पे इस प्रकार से। अब यहाँ पे आपको देखिए दोस्तों इसे आप सुन लीजिए। ये आपने इसे सुन लिया। ठीक है, अब इसे इको साउंड में इफेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो देखिए, सिंपल सा आपको वीडियो को सिलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा सिंपल सा ऑप्शन, नीचे करना। नीचे करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे ऑडियो, एक देखिए एक्सट्रैक्ट ऑडियो, यहाँ पे सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है, ये तो लास्ट में देख रहे साउंड, इस पे जाना है। एंड यहाँ पे देखिए ये अभी ऑफ है ऑडियो, तो इसको ऑन कर देना है इस प्रकार से। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए इसे सुनिए अभी, सिंपल सा अभी इसे सुन सकते हैं। हल्का सा ये नीचे वाला जो इसको हल्का सा घसका देना है दोस्तों, देखिए जैसे कि घसका दिया। अब इसे तो दोस्तों अभी देखिए, और अगर आपको इसे घिसकाएंगे देखिए अभी किस प्रकार से लगेगा ये सुनने में। तो दोस्तों इसे आपको अच्छी तरह से हल्का सा कनेक्ट करना है, हल्का सा घसकाना है इससे, ताकि सुनने में अच्छा लगे। देखिए तो दोस्तों इसी प्रकार से ये होता है। यहाँ पे सिंपल सा आपको इस प्रकार से इसे सेव कर लेना है। जैसे कि देखिए यहाँ पे जाना है, यहाँ शेयर पे जाना है, एक्सटर्नल, यहाँ पे आपको सिंपल सा इसको देखिए दोस्तों सेव हो गया है, देखिए सेव हो रहा है अभी। ठीक है, तो देखते हैं, जाइए इसी प्रकार से है दोस्तों इसका कुछ सिस्टम, जो कि ऑडियो को आप इफेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को पसंद आई होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ठीक है, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो सुना के अपने फ़ोन की गैलरी से। ठीक है, यहाँ पे देखिए दोस्तों वीडियो पे जाते हैं,
जाने के बाद देखिए दोस्तों ये वीडियो यहाँ पे आ गया, सुनिए। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।